आप लोगों की जमीन होगी, हमारा रुपया होगा, बराबर का धंधा। जब तक कारखाना तैयार नहीं हो जाता, खाने के लिए आप लोगों को अनाज मिलता रहेगा, और कारखाना तैयार हो जाने के बाद आप लोगों को काम मिलेगा, तनख्वाह मिलेगी और फायदे में बराबर का हिस्सा। इसलिए आज से खेती बंद। इन लोगों से कागज पर इनके अंगूठों के निशान ले लूं ठाकुर? अभी नहीं, पहले लोगों